नरेश जी, आज हम आपके लिए प्यार भरी शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। दिल के पास आपका घर बना लिया, दिल के पास आपके घर बना लिया, ख्वाबों में आपको बसा लिया। मत पूछो कितना चाहते हैं आपको, मत पूछो कितना चाहते हैं आपको। आपकी हर खता को अपना मुकद्दर बना लिया, आपकी हर खता को अपना मुकद्दर बना लिया।